रात के 2 बजे थे। खर्राटों की आवाज ने मुझे फिर से सोने नहीं दिया। हर बार सोचती, कभी तो चैन की नींद मिलेगी। कई बार गुस्से में अलग कमरे में चली जाती थी, लेकिन उस रात सब कुछ बदल गया। एक अजीब सी खामोशी थी। सुबह उठते ही दिल घबराया। पति एकदम शांत थे, हमेशा के लिए। उस दिन समझ आया, जो खर्राटे मुझे परेशान करते थे, वो मेरी जिंदगी की सबसे प्यारी आवाज थे। अब हर रात उसी आवाज को सुनने के लिए तरसती हूँ। हमें जो चीजें चुभती हैं, वो कभी हमारी सबसे बड़ी ताकत बन जाती हैं। प्यार की आवाज को पहचानो, कहीं बहुत देर ना हो जाए।